असलकम दोस्तों क्या हाल है उम्मीद करता हूँ कि आप सब खेज से होंगे तो कल जो स्वाबी के इलाके टोपी के इलाके जिला स्वाबी में बारिश हुई है जिसकी वजह से काफ़ी लोगों ने वीडियोस देखी भी होगी जिसमें काफ़ी नुकसान हुआ है ख़ास कर जो गंदम है गर्मी की बारिश हो गई तो जो ऊपर वाली पहाड़ी इलाके थे उधर से सारी गंदम जो है बह कर पानी में नीचे आ गई है और ख़ास कर जो टोपी का इलाका है उसमें लोगों ने अभी गंदम की कटाई की हुई थी लेकिन अचानक टोटल आधे घंटे की बारिश हुई है घंटे की बारिश हुई है और इसमें इतनी तबाही मचाई आ सारे जो गंदम की फसलें हैं जो गंदम काटी हुई थी वो सारी जो कुछ जहाँ पे पानी गया है वहाँ वो सारी फसलें अपनी गंदम अपने साथ बहा के ले गई ये आप सब देख सकते हैं वीडियोज में ये देख लें कि पूरी की पूरी जो है फसलें जो है पानी में बह रही हैं काफ़ी फसलें काफ़ी जो है गंदम जितने भी था टोपी के इलाके में या पहाड़ों के इलाके में जिन्होंने अभी ट्रेशर नहीं किया हुआ था तो उनकी फसलें तबाह हो चुकी हैं बर्बाद हो चुकी हैं तो उन किसानों के साथ हमारी बहुत हमदर्दी है जो भी होता है अल्लाह की तरफ से होता है ये एक इम्तहान है हमारे लिए लेकिन इसके बारे में एक हदीस है वो मैं आप लोगों को सुना देता हूँ बल्कि मना ज़मीन में उसे बयान फरमाया है तो उसी के थ्रू मैं आपको बता देता हूँ कि अगर वक्त बारिशें हो, तो ये हमारे ऊपर अल्लाह का एक आजाद है सलाम ने पूछा ये अल्लाह तेरे नाराज़ होने की निशानी क्या है हमें कैसे पता चले कि तू नाराज़ है तो अल्लाह ताला ने फरमाया जब तू दिखे कि बारिश बगैर मौसम के हो रही है और हुकूमत बेवकूफ़ों के पास है और पैसा वकीलों के पास है तो तुम समझना कि मैं नाराज़ हो चु जब बारिश पे मौसम हो बे वक्त तो ये आप सूरत हाल देख सकते हैं और ये आपने माना करते हैं का बयान भी सुना कि वो इस बारे में क्या कहते हैं कि बारिश बेवक्त हो तो ये जो खास कर फ़सल की कटाई का मौसम है और अचानक बारिश है मई का महीना तो अल्लाह हम सब से नाराज़ है अल्लाह हम सब पर रहम करे हमारे हाल पर रहम फरमाए तो ज़्यादा से ज़्यादा जितना हो सकता है अस्ताफ़ और पड़े ताकि अल्लाह हमसे जो है राजी हो जाए दूसरी जो बात मनाकर जमील साहब ने बयान फरमाई है कि हुकूमत जो है वो बेवकूफ़ों के पास और पैसा वकीलों के पास तो वो भी आप लोगों को पता है कि आजकल जो है सियासी हालात कैसे हैं और मुल्क के हालात कैसे हैं और जो हुकूमतें आती है वो आवाम के साथ खेलती है और चली जाती है आवाम कुछ भी नहीं कर सकती हुकूमतें जो है बस वो अपनी मनमानी करती हैं उसके बाद तीसरी जो बात थी वो है पैसा वकीलों के पास तो बखील क्या है बखील यही है कि पैसा जिनके पास पैसा होता है वो पैसा खर्च नहीं करते मरीजों को खर्च न करें से दोस्ती टूटती नहीं

फंसा रहा रोजाना नया ऊंट जबा करके मुझे खिलाता रहा उन्हें कितना खाऊना है एक सिर दो सिर क्या बस ये हम सुखा लेंगे मेरा मेहमान बासी रोटी नहीं कभी खाया करता का वो मुझसे भी बड़ा सखी हाथम ताई से किसी ने पूछा अपने से बड़ा सखी देखा कहा देखा है एक रात सफर में था रात हुई एक नौजवान बद्दू के घर उतरे उसने बकरा जबा किया और उसका गोश बनाया उसकी सिरी लाया तो मेरे मुंह से निकला सिर बड़ी बढ़िया बनी हुई है उसके बाद हमें नहीं पता और उस सिरिया लाला के भून के खिलातारा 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 जब सुबह हुई तो हमने देखा सौ बकरे ज़बा करके हमें खिला दिए कुल कायनात उसकी सौ बकरे थे मैं बोला एक ही की थी मैंने कहा पुराने का शौक तो पूरा करना है तो कहने लगे हातिम ताई मैंने कहा इसको 100 ऊंट इनाम दे दिए जाए हातिम ताई के पास सौ ऊंट देना कोई बड़ी गल नहीं लेकिन एक गरीब आदमी का सौ बकरे जबा कर देना सारी कायनात जबा कर दी उसने और अभी तो इस्लाम भी नहीं आया था और ये सखावत अरे तुम तो मुसलमान हो फिर बकील हो रब्बिल आलमीन कहते हो फिर पैसा नहीं खा आप लोगों ने ये मुख्तलिफ अदीस सुनी भी मुलाकात जमील साहब का बयान भी सुना तो अल्लाह हमारे हाल पर रहम फरमाए और हमें जो है बकरील बिल्कुल ना बने जिसके पास पैसा आता है वो गरीबों पे खर्च कर लिया करें तो इस दुनिया में